मिस्टर गोरेलाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। गोरेलाल जी आपका फ़ोन आया है, प्लीज फ़ोन को रिसीव करिए और बातें करें। बहुत ही जरूरी बात करनी है गोरेलाल जी, प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज पिक अप द कॉल गोरेलाल जी, प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही अर्जेंट कॉल है गोरेलाल जी, प्लीज टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज पिक अप द कॉल गोरेलाल जी, प्लीज पिक अप द कॉल। फ़ोन को रिसीव करिए गोरेलाल जी प्लीज।